प्रिय पद्मा, मेरा पत्र है। मुझे पता है तुम्हें थोड़ा आश्चर्य तो हुआ होगा, लेकिन तुम इसे इत्मीनान से पढ़ना। पद्मा, मैंने गांव छोड़ दिया है। सोचा तुम्हें नहीं बताऊंगा तो तुम चिंता करोगी। फिर सोचा कि लिखूं कैसे। जैसा तुमसे सीखा है पद्मा, वैसे ही लिख रहा हूं। पद्मा, अब मैं तुम्हारे लिए नहीं रोऊंगा। शायद रो सकता हूं, लेकिन रोऊंगा नहीं, क्योंकि मेरे आंसुओं से कोई तुम पिघल तो जाओगी नहीं। लेकिन मैंने कोशिश तो की ना तुम्हें डुबोने की अपने प्रेम में, पर मैं बार बार ये भूल जाता था पद्मा। तुम क्यों डूबोगी? तुम तो तैरना जानती हो पद्मा। हम सब तैरना जानते हैं। डूबते हम वही हैं जहां हम डूबना चाहते हैं। और तुम भला मेरे साथ क्यों डूबोगी? मुझ में इतनी गहराई ही कहाँ है। पद्मा, तुम हमेशा ऊपर रही। तुमने कभी अंदर आकर नहीं देखा। पद्मा, हमने साथ में गोते लगाए, एक दूसरे का सहारा देते हुए। बात बस इतनी सी रह गई कि मैं वापस आना ही भूल गया। तुम्हें पता है, जब तुम बिस्तर से उठ जाती थी तो मैं तुम्हारे तकिए पर सर रखकर हर पल, हर समय यही सोचता था कि शायद सब कुछ बच जाएगा। और फिर सुबह हो जाती पद्मा। हम में से कोई कुछ कर देता, अंदर ही अंदर कुछ चुप जाता था, मानो अंदर कुछ गिर गया हो। फिर हम में से कोई कुछ गलती कर देता था। फर्क सिर्फ इतना था कि तुम अपनी मर्जी की गलती करती थी और मुझे छोटी मोटी गलतियां सौंप देती थी। और मैं वही करता जो गलतियां तुम मुझे करने देती। अब तुम्हें लगेगा पद्मा कि मैं शिकायत कर रहा हूं। एक बार तुम अपने बाल सूंघ कर देख लेना। अपने आलस के कारण तो अपना सर अब तो नहीं धोया करती थी। खैर, कोई मजाक भी कितना करे। पद्मा, हमारा तालमेल एकदम ठीक बैठ गया था। हमने साथ में नदियां देखी, पहाड़ देखे। अब मैं तुम्हें कैसे बताऊं पद्मा, हम कितना खुश थे जब बाहर होते थे, भीड़ में होते थे। लेकिन जब घर में आते तो अकेलापन, थकान होने लगती थी। मुझे लगता है कि मैं क्या कर सकता था जिससे कुछ बच पाता। पद्मा, क्या मैं तुम्हें और प्रेम करता तो कुछ बच जाता पद्मा। मैंने तुम्हारा और मेरा प्रेम अकेले निभाया है पद्मा। मैं काफी दूर तक एक परछाई का पीछा करता रहा। मुझे लगा वो परछाई तुम्हारी है, लेकिन तुम तो सूरज हो पद्मा। वो परछाई मेरी थी,
खुद की। तुम हमेशा ऐसे ही चमकती रहना, मैं दूर से तुम्हारी ऊर्जा निहार लूंगा। और प्रेम हमेशा रहेगा ऐसे ही, यूं ही, तुम्हारा अपना ऋषभ।